ये बात तो हम सब अच्छे से जानते ही होंगे कि जब कलयुग का आतंक बढ़ जाएगा तब कल की अवतार होगा भगवान का और ये कलयुग का अंत कर देंगे। लेकिन क्या हम प्रकृति को भगवान का अन्य रूप नहीं मान सकते, जो समय समय पर अवतार लेती रहती है और हम मनुष्यों द्वारा मचाए जा रहे आतंक को कम करती रहती है। ये नहीं देखती कि आप कितने अमीर हो या आपके पास कितनी पावर है, ये एक तरफ से सबको समेट देती है। जिसका सबसे अच्छा उदाहरण हम 2019 में आए हुए कोरोना काल को मान सकते हैं, जो 3 साल तक चला और इसमें लाखों लोगों की जानें गई। लेकिन फिर भी हम इस पर अपना दबदबा बनाने की कोशिश करते रहते हैं, जिसका प्रकृति अपने हिसाब से जवाब भी देती है।